हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल खुशी हैप्पी ब्लॉग। फ्रेंड्स, आज मैं एलोरा केव देखने आई हूँ जो कि महाराष्ट्र के संभाजीनगर ज़िले में है। संभाजीनगर का पुराना नाम औरंगाबाद हुआ करता था, अभी इसे संभाजीनगर कहा जाता है। तो ये संभाजीनगर ज़िले में है। फ्रेंड्स, यहाँ पास ही में घृणेश्वर ज्योतिर्लिंग है। अगर आप एलोरा केव घूमने आते हैं तो ज्योतिर्लिंग का भी दर्शन कर लीजिएगा। ये शिव जी के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। फ्रेंड्स, एक बार आके आप लोगों को यहाँ की कारीगरी देखनी चाहिए, अद्भुत है। आज हमारा देश बहुत मॉडर्न हो गया है, लेकिन ऐसी कारीगरी आज के ज़माने में करना बहुत ही कठिन है। चट्टान को काटकर भवन का शेप दिया गया है, अद्भुत कारीगरी है। फ्रेंड्स, यहाँ 40 रुपये पर पर्सन टिकट है और फॉरेनर के लिए 600 रुपये का टिकट है। यहाँ टोटल 34 केव्स हैं, जिसमें 1 से 12 नंबर तक की बौद्ध गुफाएं हैं। उसके बाद 13 से 29 नंबर तक की हिंदू गुफाएं हैं। उसके बाद 30 से 34 तक की जो गुफाएं हैं वो जैन गुफाएं हैं। तो फ्रेंड्स, सारी गुफाएं तो घूमना तो पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन मैं अपने वीडियो के जरिए कोशिश करूँगी कि आप गुफा के अंदर जो नक्काशी की गई है चट्टान को काट काट के, वो आप लोगों को दिखा सकूँ। यहाँ पर फ्रेंड्स बड़ा सा शिवलिंग है। यहाँ शिव के कारण नाम दिया गया है कैलाश टेम्पल। तो फ्रेंड्स, आप लोग वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए और आप लोगों को कैसा लगे वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।